हेलो फ्रेंड्स, आज हम नंबर सीरीज पर बात करेंगे। नंबर सीरीज में सबसे पहले हमें ये देखना होता है कि अंकों में आपस में रिलेशन क्या है। ये रिलेशन जोड़कर भी आ सकता है या घटाकर या वर्ग कर कर किसी भी प्रकार का रिलेशन देखना होता है। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन में। 2, 3, 5, 6, 8 क्वेश्चन मार्क 11 12 है। तो सबसे पहले हमें देखना है कि 2 और 3 में रिलेशन क्या है। तो 2 से 3 ये एक ऐड करने पर आया, 3 से 5 इसमें 2 जोड़े, 5 से 6 प्लस 1, 6 से 8 इसमें प्लस 2। तो ये एक हुआ पहले ऐड, फिर 2 हुए, फिर 1 हुआ, फिर 2 हुए। तो ये हमारा एक सीक्वेंस बन गया है। तो अगली बार कितना होगा? 1 है। तो 8 के बाद कितना आएगा? 9। और 9 में जब हम 2 जोड़ेंगे तो हमारा 11 आ जाएगा, और 11 में 1 जोड़ेंगे तो 12। तो इस प्रकार हमारा क्वेश्चन मार्क की जगह 9 आ गया।